तेरी, उस पाकिस्तानी कुत्ते ने फिर से मेरा खाना खा लिया। आज तो वो गया काम से। छोटू, क्या तुमने उस पाकिस्तानी कुत्ते को देखा है? भैया वो रहा पाकिस्तानी कुत्ता। छोटू, अब मैं इस पाकिस्तानी कुत्ते को इस कट्टे में डालकर बाहर फेंक दूंगा, फिर ये कभी मेरा खाना नहीं खाएगा। और तेरी, ये पाकिस्तानी कुत्ता तो बहुत खतरनाक है, भागो। भैया आप जल्दी इंडियन डॉगी को बुलाओ वरना ये पाकिस्तानी कुत्ता हमें खा जाएगा। छोटू, अभी बुलाता हूँ। ये पाकिस्तानी कुत्ता भाग गया।